क्या आप स्ट्रेस में अपनी गर्दन के कड़ाके खुद निकालते हैं? अगर निकालते हैं तो ये आदत आपकी गर्दन के जॉइंट्स को ज़रूरत से ज़्यादा लूज़ कर देती है। जब कोई चीज़ बार बार स्ट्रेच की जाए तो उसके लिगामेंट्स अपनी स्ट्रेंथ लूज़ करना शुरू कर देते हैं और फिर गर्दन चटकने की ज़रूरत बार बार महसूस होती है। ये एक साइकिल बन जाता है और जो टाइटनेस महसूस होती है वो मसल्स की होती है, जॉइंट्स की नहीं। क्रैकिंग करने से आसपास वाले हेल्दी जॉइंट्स मूव करते हैं, प्रॉब्लम वाला मूव नहीं करता। अगली बार जब टाइटनेस महसूस हो तो उन मसल्स को 10 सेकंड के लिए स्ट्रेच करें, दोनों तरफ।